गाइस मैं आपका होस्ट मोहम्मद शाहिद। आज हमने कुछ चीज़ें मंगवाई हैं तीमू से, तो आपको उनकी अनबॉक्सिंग चेक करवाते हैं और आपको उसका रिव्यू बताते हैं कि कैसी हैं। हमारे साथ रहिएगा। चलें गाइस, ये ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं ये तीमू से जो हमने सामान मंगवाया है। तो देखते हैं ये क्या आया है क्या नहीं आया है। तो वैसे तो ज़्यादातर तीमू ने हमें धोखा ही दिया है, इस दफ़ा देखते हैं क्या देते हैं। ये धोखा देते हैं कि कोई अच्छी चीज़ देते हैं। तो चलो जी, ये है जी कार का कवर। ठीक हो गया, ये तो देखने में तो सही लग रहा है। ये है जी गाड़ी का कवर, गाड़ी पे चढ़ाने वाला, लेकिन पिक्चर में उन्होंने वाइट दिखाया हुआ था। ओ हो, ये पैराशूट है। पैराशूट है और बहुत हल्का है, बहुत हल्का है। से इन्होंने दिया है 68 रियाल का। चलें, बहरहाल दिखाया बताया कुछ था, दिया कुछ है। आया ये खुला हुआ है, ये देखें, ये ओपन है, ये है ओपन। चेक करते हैं और क्या आया है। हमने ये मंगवाया था गाड़ी पे लगाने वाला, ये स्पोर्ट्स के, ये उन्होंने कहा था ये स्क्रैच से बचाती है गाड़ी को। ये 9 पीस इन्होंने बोला था। अभी देखते हैं कितने पीस हैं। ये 4 5, ये काफ़ी बड़ा है। 6 7 8 9, ये 9 पीस पूरे हैं। ये गाड़ी के उन्होंने कहा फुटरेस्ट पे इधर उधर लगते हैं। ये हो गया, और उसके बाद हो गया ये एक हमने मंगवाया था पीपीएफ लगाने के लिए ना, गाड़ी को जो पीपीएफ लगता है वो लगाने के लिए। तो ये कुछ टूल्स थे जो इन्होंने दिखाए, तो कुछ और थे। अभी देखते हैं कि ये है क्या। सो गाइस, ये बस उन्होंने दिखाए तो कुछ थे, लेकिन चलें, ये आया है पीपीएफ लगाने वाला सामान। ये नैला सा है, और इन्होंने हमें कटर वगैरह भी बताए थे, लेकिन कटर वगैरह आए नहीं हैं। ये देखें ना, ये एक ब्लेड आया बस। ब्लेड उसमें दिखाए काफ़ी हुए थे, लेकिन आया एक है। एक ये नैला आया है, एक ये नैला आया है, एक ये नैला आया है। इसको वैसे हम तो नैला ही बोलते हैं। ये कुछ टेप आई है, डबल टेप है, क्या है ये आया है, ये आया है, ये सामान है जी। तो गाइस, एक्सपीरियंस थोड़ा सा बैड रहा है हमारा, तो कोई बात नहीं, लूट लिया बहरहाल तीमू ने, चीज़ सही नहीं बेची। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।